दोस्तों आपने आईफोन को बर्बाद करते हुए तो बहुत बार देखा होगा, लेकिन आज का एक्सपेरिमेंट बहुत ही क्रेजी होने वाला है। इसमें हम लोग आईफोन को मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे और फिर देखते हैं कि आईफोन का क्या होता है। वैसे इस एक्सपेरिमेंट को टेकरेक्स यूट्यूब चैनल वालों ने किया है। रुको चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी। तो दोस्तों इसके लिए हमारे पास आईफोन 8 और आईफोन 8s दो फ़ोन है और इनको बारी बारी से मिक्सर ग्राइंडर में डालते हैं और फिर देखते हैं कि क्या कमाल धमाल होता है। गाइस मिक्सर का ब्लेड इतना तेज़ है कि कुछ ही समय में आईफोन का चटनी बन गया, जिसे आप वीडियो में देख ही सकते हैं। तो आप कौन से फ़ोन से इस वीडियो को देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं।